आज मेरे बॉस ने मेरे को फोन करके बताया कि आर्मी वालों के पास एक स्पेशल हेलीकॉप्टर है जो कि मेरे को चुराना है। वैसे चोरी करना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन वो हेलीकॉप्टर मेरे को आर्मी कैंप के अंदर जाके चुराना है। तो इसके लिए सबसे पहले तो मेरे को भेस बदलना पड़ेगा, वो भी टिकटॉक वाले स्टाइल में। ओके, तो अभी तो मेरे को कोई भी नहीं पहचान सकता, खुद मैं खुद को नहीं पहचान पा रहा तो कोई और क्या पहचानेगा। तो चलो अभी चुपचाप से सभी मेरे पीछे आ जाओ, कोई भी शोर मत करना। लेकिन एक सेकंड, मैं तो अकेला आया हूँ और वो रहा हेलीकॉप्टर, कोई कुछ नहीं बोलेगा। अरे आर्मी वालों ने देख लिया भाई, इससे पहले कि मार मार के मेरा सूर बना दे, इनका हेलीकॉप्टर चुरा के फटाफट से भागता हूँ। ये बॉस किसी दिन खुद तो मरेगा, मेरे को ही मरवाएगा, और ये आर्मी वाले तो पीछे ही पड़ गए भाई। लेकिन फिर भी डॉग, मेरा मतलब डॉन को पकड़ना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है, और वैसे भी डॉन के पीछे तो पहले से ही 25 मुल्कों की पुलिस पड़ी हुई है। हाँ, तो जब वो मेरा